ये जो छोटा सा बच्चा है ना, देख लो इसने अपनी क्या हालत कर ली है, क्योंकि ये दिन भर मम्मी के लिए चिल्लाती रहती है बैठ के। क्योंकि हमारे घर में पेंटिंग का काम चल रहा है तो मम्मी वहीं पे पूरा दिन बिजी रहती हैं और शाम को जाके फ्री होती है मम्मी। जब तक कीवी की इतनी हालत ऐसी हो जाती है कि वो बस इतनी ज्यादा थक जाती है चिल्ला चिल्ला के और सो जाती है आराम से। और मेरे भी अभी 1.5 महीने में 12th के बोर्ड आने वाले हैं, इसलिए मेरे को भी टाइम नहीं मिलता, मैं दिन भर पढ़ती रहती हूँ। कीवी को दिन भर मम्मी ही देखा करती थी, लेकिन मेरे बोर्ड्स की वजह से मैं भी उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पा रही हूँ। तो ये देख लो कैसे सोने में लगी है, यहाँ पे दिन भर चिल्ला चिल्ला के इतना थक जाती है और शाम को ऐसे एकदम क्यूट सी बन के सोने में लगी। इसको नहला भी नहीं सकते, तो इतनी गंदी हो गई। इतनी ज्यादा ठंड पड़ रही है अभी, तो इसको हम लोग सोच रहे हैं अभी ना नहलाएं, क्योंकि ये बीमार ना पड़ जाए कहीं। मेरी नजर जब शाम को कीवी पे पड़ी तो मुझे इतना बुरा लगा कि कैसे सोने में लगी है ये कीवी बेचारी, दिन भर चिल्ला के इतना ज्यादा